even forget my metro card. Bye. अभी यमुना बैंक का वाटर लेवल थोड़ा कम हो गया पहले से, पर अभी भी काफ़ी ज़्यादा है। जब आप मेट्रो से जाओगे तो आपको दिखेगा, ऑलमोस्ट ये टच कर रहा है यहाँ पे पानी, बट पहले से थोड़ा कम हो गया है। अभी हम रेड लाइन पे पहुँच गए हैं और मैं घर पे श्रेय को छोड़कर आई थी, पर वो मेरे पीछे पीछे आ गया, उसको बिल्कुल चैन नहीं है, यहाँ तक पहुँच गया है वो। और आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि मैं बहुत ही स्पेशल काम के लिए आज जा रही हूँ, जो कि मैं बहुत दिनों से सोच रही हूँ कि मैं प्लान करूँगी। पिछले मंथ में मैंने प्लान किया था पर हो नहीं पाया था वो काम। आज मैं जा रही हूँ अपना इनर इंजीनियरिंग का जो प्रोग्राम मैंने किया था 2019 में, उसको दोबारा से रिव्यू करने, क्योंकि मेरी प्रैक्टिस जो थी वो बीच में छूट गई थी, तो बहुत कंपल्सरी था कि अभी मैं वो फिर से कर लूँ, क्योंकि उसकी बहुत नीड है मुझे अभी। और मुझे लगता है सबको एक बार मेडिटेट करने का ट्राई करना चाहिए, इट्स अ वेरी गुड थिंग। और हियर वी आर गोइंग वापस से ऊपर की तरफ। मैंने आज बहुत ही नॉर्मल ड्रेस पहनी है क्योंकि मेरे को बहुत ज़्यादा वहाँ पे 4 या 5 घंटे बैठने हैं और वहाँ पे कंफर्टेबल क्लोथ नेसेसरी है। ऐसा लग रहा है कि आधी लाइफ मेट्रो के लिए वेट करते ही निकल जाएगी यहाँ। विद द हेल्प ऑफ गूगल मैप्स मेट्रो स्टेशन से ये बस अबाउट 4 मिनट वॉकिंग डिस्टेंस पे है, तो मैंने सोचा कि वॉक ही कर लेते हैं। मैं यहाँ पहुँच गई हूँ और मुझे ये फॉर्म भरना है। यहाँ पे सबकी आईडीज चेक हो रही हैं, सबको फॉर्म दिया जाएगा फिल करने के लिए और ये कंपलसरी है। और यहाँ वीडियोज़ अलाउड नहीं है, तो मैं आसपास का दिखा दे रही हूँ। और प्रोग्राम में भी वीडियोज़ अलाउड नहीं है, बट मुझे लगता है ये प्रोग्राम सबको एक बार करना चाहिए, इट इज़ वेरी गुड। और आगे सद्गुरु आपको बताएंगे इस प्रोग्राम के बारे में। दिस जनरेशन इज बिकमिंग द मोस्ट न्यूरोटिक जनरेशन और मोस्ट कंप्लेनिंग जनरेशन बिकॉज We have taken care of the outside, but we have not taken care of the inside. Engineering gave me the gift of the moment. That joy is there now. There is a sense of appreciation in very small things. We will teach a certain process which is known as the Shambhavi Mahamudra. This is a way of activating your energies in such a way that the very fundamental chemistry in your body will alter itself within a matter of 2 to 3 weeks. One can even measure this in the laboratory. Such experiments have been done. How the blood chemistry changes within 3 weeks of practice has been recorded, and you can make your chemistry a chemistry of blissfulness. Once your system comes to absolute ease, there will be no disease. What is being taught is a scientific process. Step by step, it will be taught. We need 28 hours to impart this, 28 to 30 hours of focused time. So it takes that much time to practically and experientially impart this. One aspect of the program is to bring a deeper understanding to their own system, to their physical system, to their energy system, to their chemistry, to their emotional aspects of them, and also the psychological structures. Once they understand few basics, then we teach methods with which they can make these dimensions within themselves in a conscious manner. It was a wonderful experience. I'm a physician and I can't tell you how much it's going to help me with my stress. And also I'm going to incorporate in my practice too. It was beyond my words. That is the most important and most needed element in here for the human being. I think this is one of the best things that has happened to me. Like I meditate, but so I was expecting a few things from this course. But whatever I got was way better and way bigger than what I had expected. So I think it has changed my life in a fundamental way. This is my wish and my blessing that every human being, we do not know what you will achieve in the outside world or not. But this much every human being deserves, that his experience of life on this planet is a pleasant experience. This much everybody is able to do if only if they turn inward. These simple tools will help people to bring themselves to a new level of balance and pleasantness within themselves. This is something every human being deserves. It's about 8:30 and I'm going to the metro. And now it's 9 o'clock. I am on the
the hub, where you have 30 minutes more travel. Sadness. अभी मैं थोड़ी देर में घर पहुंच जाऊंगी, तो पहले मैं नीवा के रूम पे जाऊंगी, उसे वापस भी लेकर आना है अपने साथ, और फिर उसने कुछ खाने के लिए बनाया, उसने ऐसा बोला। एंड आई एम बैक टू होम, और देखो कि नीवा भी क्या पका रही है। क्या पका रही? मशरूम। सब्जी बना ली हो तुम क्या? ओह माय गॉड, मेरे लाइक मतलब हेलो तीखा। ये देवी है, इसने मेरे लिए खाना बना के रखा है, तो इसको मैं बहुत बहुत थैंक यू बोलना चाहूँगी। ये मुझ पर बहुत बड़ा उपकार करती है, और मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ, मैंने बस फेस वॉश कर लिया है, अब मैं खाना खाऊंगी और सो जाऊंगी, क्योंकि मुझे सुबह 6 बजे वापस से वहाँ पहुँचना है, तो उसके लिए मुझे 5 बजे निकलना पड़ेगा। सैडनेस। ये खाने में बहुत सारा मिर्च डालती है, और उसको पता है कि मैं तीखा नहीं खाती हूँ, फिर भी चीनी। इसके लिए निवा ने इतना ज्यादा तीखा खाना बनाया है, तो उसके लिए हमने ये लगा रखा है। सहलेंगे हंसते हंसते। खाना तो ये बनाती है, पर बहुत ज्यादा तीखा और अच्छा, और बहुत अच्छा, एकदम रेस्टोरेंट जैसा। इसने कल पनीर बनाई थी, मतलब खा के एकदम मजा आ गया था। जिसने बना ली है, तो चावल मैं बनाने वाली हूँ, ज्यादा कुछ करना नहीं है क्योंकि अभी, और सब्जी में काफी ग्रेवी है, तो चावल से ही वो अच्छा लगने वाला है। अभी तो अच्छे से बनाना, हर बार की तरह इस बार भी नहीं जला देना। ब्लॉग बन गया। तुम मार खाओगे, बहुत गंदा मार खाओगे, इतना बुरा खाना नहीं बनाते हो, ठीक है ना? ये सब्जी मैंने बनाया है। श्रेय वाला टी-शर्ट पहन के खाना बनाते हुए। मेरा भाई है, टी-शर्ट उसकी पहन सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं, ठीक है ना? ए बहन, क्या बिस्लेरी के पानी से चावल हो रही है? बनाना तो दूर। चावल तो बिस्लेरी के पानी से धुलेंगे ना, चावल इससे सब पेट के लिए होता है। तो क्या बिस्लेरी के पानी, चावल उससे तो बनता थोड़ी बनेगा ना, बिस्लेरी ठंडा पानी, ठंडा पानी डालिए। और ठंडा पानी डाल रही है, और ठंडे पानी निकाली है। लड़की को बार बार बता चुके हैं कि इतना लहसुन मत खाया करो, पर ये अपने लिए अलग से एक बंडल डालती है पूरा, और वो निकाल के सिर्फ ये अकेले खाती है। कि मैंने बताया कि निभा खाना तीखा बनाती है, तो हम पहले से ही पेस्ट्री चॉकलेट कुछ ना कुछ ला के रखते ही हैं। नाइट वॉक पे निकले, नाइट वॉक पे निकले, तुम्हारा सामान लेके जा रहे हैं, झूठ नहीं बोलने का। ये मेरा थका हारा भाई, हमने खाना पीना खा लिया है, सारा काम हो गया है, अब हम जा रहे हैं सोने। गुड नाइट, बाय, मिलते हैं अगले ब्लॉग में।